Now we'll start with the next part of the numericals. First sum. A rubber ball floats on water with 1/3 of volume outside water. Yani ki jo volume outside hai, volume outside water is 1/3. Volume of solid outside water is 1/3 of the total volume. So volume inside will be how much? V minus 1/3 of V. Total volume हमने V लिया हुआ है, तो V minus of 1/3 of V. Solve करोगे LCM लेके you will get 2/3 of V. तो बोलते हैं what is the density of the rubber? We know that small V upon capital V. Small V upon capital V equal to density of the solid upon density of liquid. तो V small V जो है that is the submerged part. तो कितना है submerged part? 2/3 of total volume upon total volume into density of the rubber पूछा हुआ है, and यहाँ पे water लिया तो उसकी density 1000 हो गई, तो this V cancels out, the density of the rubber will be equal to 2000 upon 3, so this will become 666.66, तो इसको approximately आप करोगे 667 kg per meter cube. Next question, second question. A block of mass 24 kg. Mass आपको कितना दिया है? 24 kg. Floats on water. The volume of the body is 0.032 meter cube. Volume आपको कितना दिया? 0.032 meter cube दिया आपको. Find the volume of the block below the surface of water. तो पहले आप निकाल लो density of wood is equal to mass upon volume. तो 24 upon 0.032 decimal shift करोगे 1000, तो 8 3 24, 8 4 32, 4 1 4 2 8 5 250, तो 750 kg per meter cube is the volume of the density of the wood. Now what they are asking, find the volume of the block below the water surface. Small V equal to capital V equal to density of the solid upon density of liquid. So small V upon total V equals to density of the solid कितना दिया आपको? 750 दिया है. Density of the liquid कितना है? 1000 है. ठीक है? And total volume is 0.032. ये जो दिया आपको 0.032, तो आपको ये वैल्यू मिल जाएगी 750 अपॉन 1000 इनटू 32 अपॉन, इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपको आंसर आएगा, कैलकुलेट करने के बाद में अब इसको ऐसे ही लिखो ना 0.032, सॉल्व करो तो स्मॉल वी विल बी इक्वल टू 0.024 meter cube. तो पहला आंसर आ गया, volume of the block below the surface is 0.024 meter cube. Next है density of the wood. Density of the wood हमने निकाल लिया 750 kg per meter cube. ये दो सम में देखो कैसे किया है. Next third question देखो, a wooden cube of साइड 10 सेंटीमीटर, अभी क्यूब के बारे में बात कर रहा है, एक वुडन क्यूब है ये सपोज, ठीक है, इसका साइड दिया आपको 10 सेंटीमीटर, 10 10 10, इसका वॉल्यूम निकालो 10 × 10 × 10 इक्वल टू 1000 सेंटीमीटर क्यूब. इसका मास दिया हुआ है हमें 700 ग्राम, मास इज 700 ग्राम, तो फाइंड आउट द डेंसिटी. डेंसिटी इज मास अपॉन वॉल्यूम, तो दिस इज नथिंग बट 0.7 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब डेंसिटी आ गई. नेक्स्ट देयर आस्किंग व्हाट पार्ट ऑफ इट रिमेंस अबव द सरफेस ऑफ वाटर व्हाइल फ्लोटिंग. मतलब सपोज अगर हम लोग लिखते हैं कि पानी के अंदर इतना पार्ट है, ये पार्ट वाटर के अंदर है,
So we know that volume of the solid in liquid upon total volume into density of the solid upon density of the liquid. तो वॉल्यूम सबमर्ज निकालेंगे, टोटल वॉल्यूम हमें मालूम है दैट इज 1000, डेंसिटी ऑफ द सॉलिड वी हैव फाउंड 0.7 अपॉन डेंसिटी ऑफ वाटर दैट इज लिक्विड इज 1, तो स्मॉल v इक्वल टू 0.7 इनटू 1000, तो वॉल्यूम कितना आ गया 700 सेंटीमीटर क्यूब जो आया दैट इज सबमर्ज. तो वी नो दैट सबमर्ज मतलब कितना आएगा, अभी देखो This is 10, this is 10. लेकिन जो ये हाइट है मालूम नहीं कितना समझ में, अब उसको x ले लो. तो we know that 10 into 10 into x is equal to 700. तो x के लिए सॉल्व करोगे तो कितना आएगा 700 upon 100. That is 7 centimeter. तो out of 10, ये total 10 है. 10 में से लिक्विड के अंदर कितना है 7 है. तो पानी के बाहर लिक्विड के बाहर कितना हुआ है 3. So therefore, part above water is nothing but 3 centimeter. 3 centimeter height is above the water. Next question dekho. A piece of wax floats on brine. Ek wax se, wo brine solution pe float ho raha hai. आपको दोनों की डेंसिटी दिया हुआ है, डेंसिटी इसकी कितनी है 0.9 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ब्राइन की डेंसिटी कितना है 1.1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब दिया हुआ है. पूछता क्या है, व्हाट फ्रैक्शन ऑफ इट्स वॉल्यूम इज इमर्ज. अगेन वी नो दैट वी अपॉन कैपिटल वी मतलब वॉल्यूम इमर्ज अपॉन टोटल वॉल्यूम इनटू डेंसिटी ऑफ द सॉलिड अपॉन डेंसिटी ऑफ द लिक्विड. तो स्मॉल v अपॉन कैपिटल v को डेंसिटी ऑफ द सॉलिड कितना है 0.9 है, ये 1.1 है, डेसिमल शिफ्ट करो तो v अपॉन कैपिटल v इक्वल टू 9 अपॉन 11, तो v इक्वल टू 9 अपॉन 11 पार्ट ऑफ द टोटल, तो स्मॉल v इज नथिंग बट 9 अपॉन 11 टाइम्स ऑफ द टोटल दैट इज नथिंग बट आई कैन से 0.86 पार्ट इज submerged. आया समझ में तुमको, ये एक बार देख लो कैसे किए दोनों सम्स. नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो, सिक्स क्वेश्चन में ये क्या कहता है कि ये वुड है, ठीक है, ये वुड का बॉल ऐसे वुड है, ठीक है. नाउ दिस वुड is first immersed in water and then it is immersed in spirit. तो जब वो water में डालते हैं तो कितना depth तक जाता है, वो 10 centimeter तक जाता है, और जब उसको spirit में डालते हैं तो वो 12 centimeter तक जाता है अंदर. How much it goes? 12 centimeter in spirit and 10 centimeter in water. And total wood की height कितना दिया है? 15 centimeter. They are asking find density of the wood and density of the spirit. Now we know that small v upon capital v equal to density of the solid upon density of the liquid. So small v मतलब क्या है कि कितना volume immersed है. अब यहाँ पे तो height दिया है, तो कहना है से cross sectional area सबका same रहेगा. तो volume का formula होता है area into height. Suppose ये height h1 लेता हूँ, ये height h2 लेता हूँ, ये h1 and this is h1. इसको हम लोग लेते हैं capital h. तो a into h हो जाएगा, ये इसका टोटल वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम जो इमर्ज पार्ट है, एरिया into दिस हाइट होएगा, डेंसिटी ऑफ द सॉलिड, व्हाट इज डेंसिटी ऑफ द सॉलिड हमें निकालना है, दैट इज वुड, एंड डेंसिटी ऑफ द लिक्विड, वाटर है यहाँ पे और हम लोग सीजीए सिस्टम ले रहे हैं, तो डेंसिटी ऑफ द वुड इज 1, एरिया कैंसिल हो जाएगा, ये जो इमर्ज पार्ट है 10 है, टोटल 15 है, इक्वल टू डेंसिटी ऑफ द वुड 5 2s are 10, 5 3s are. तो आपको डेंसिटी ऑफ द वुड कितना जाएगा 2 अपॉन 3 विच इज नथिंग बट 0.667 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब हो गया. नाउ देयर नाउ यू हैव टू फाइंड डेंसिटी ऑफ द स्पिरिट. तो वी नो दैट वॉल्यूम अपॉन टोटल वॉल्यूम इनटू डेंसिटी ऑफ द सॉलिड दैट इज वुड अपॉन डेंसिटी ऑफ द स्पिरिट दैट इज लिक्विड. तो स्मॉल v, स्मॉल v आपको कितना होगा वैल्यू, एरिया into height that is h2 upon area into capital h, total volume हो गया ये,
डेंसिटी ऑफ द वुड आपको आ गया 2/3 ले लो और डेंसिटी ऑफ द स्पिरिट हमें निकालना है तो डेंसिटी ऑफ द स्पिरिट हमें मिल जाएगा। तो ये एरिया कैंसिल हो गया। हाइट आपको कितना दिया हुआ है, यहाँ पर 12 दिया है, टोटल हाइट इज 15 इक्वल टू 2/3 इंटू डेंसिटी ऑफ स्पिरिट, यहाँ साइड में लिखेंगे। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो डेंसिटी ऑफ द स्पिरिट विल बी इक्वल टू नथिंग बट 2/3 इंटू 15/12। तो 3 1 3 5 2 1 2 6 तो डेंसिटी ऑफ द स्पिरिट इज इक्वल टू 5/6। आप इसको सॉल्व करोगे यू विल गेट 0.833 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो दिस इज द सम नंबर 6 कैसे किया हुआ एक बार आप देख लो, गो थ्रू दिस सम। सम नंबर 7 देखो, देखा वुडन ब्लॉक फ्लोज इन वाटर विद 2/3 ऑफ इट्स वॉल्यूम सबमर्स्ड, यानी कि जो वॉल्यूम सबमर्स्ड है स्मॉल वी इज नथिंग बट इट इज 2/3 ऑफ द टोटल वॉल्यूम। तो कैन आई से एंड दे आर आस्किंग फाइंड द डेंसिटी ऑफ द ब्लॉक। तो वी नो स्मॉल वी अपॉन कैपिटल वी इक्वल्स टू डेंसिटी ऑफ द ब्लॉक अपॉन डेंसिटी ऑफ द लिक्विड। तो दिस इज 2/3 टाइम्स ऑफ वी डिवाइड बाय वी equal to density of the block upon liquid water is, we will take the water as 1000. So, if you cancel the other, so 2000/3 will be equal to density of the block. So, here is the answer of solve the other, 667 kg meter cube approximately. 667 kg per meter cube is the density of the block. So, this is the first part. Next, they are asking, when the same block is placed on oil, 3/4 of its volume is immersed in oil. अब इसको ना oil में डालेंगे, तो this is 3/4 is immersed in oil. Calculate the density of the oil. This same block, ये जो block है उसको oil में डाला, तो again formula 3V/V equal density of the block upon density of the oil. तो आपको ये value दिया है 3/4V, the whole divided by V equal to density of the block कितना है? 2000/3 ये जो दिया हुआ है अपॉन डेंसिटी ऑफ ऑयल, ये कैंसिल हो गया तो यू विल गेट 3/4 इक्वल टू सॉरी इनटू डेंसिटी ऑफ द ऑयल इक्वल्स टू 2000/3। तो ये सॉल्व करोगे तो दिस विल गो हियर 2000 × 4/9। तो आफ्टर सॉल्विंग यू विल गेट डेंसिटी ऑफ द ऑयल एज 889 kg per meter cube approximately. 889 kg per meter cube. तो ये सम कैसे किया है गो थ्रू करो एक बार। एक क्वेश्चन देखो, एक क्वेश्चन में लिखा था डेंसिटी ऑफ द आइस, डेंसिटी ऑफ द आइस इज 0.92 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। देन डेंसिटी ऑफ water, sea water is 1.025 gram per centimeter cube. Find the total volume of the iceberg, capital V is equal to how much, with its 800 centimeter cube above water, जो water के above है, तो हम लोग small V लिखेंगे, total volume को let total volume equal to x. तो जो सबमर्स पार्ट है वो हो जाएगा x माइनस 800, बिकॉज जो 800 हमें दिया डेटा में 800 इज द पार्ट अबव द वाटर, सपोज ये आइसबर्ग है तो ये जो वॉल्यूम है 800 ऊपर है, टोटल वॉल्यूम हमने x लिया है, तो लिक्विड के अंदर कितना होगा x माइनस 800 होगा। वी नो द फॉर्मूला v अपॉन कैपिटल v इक्वल्स टू डेंसिटी ऑफ आइस अपॉन डेंसिटी ऑफ सी वाटर। So this is x minus 800 upon x equals to density of the ice is how much? 0.92 and density of sea is how much? 1.025. You can shift karo 3 zero and the 2 zero shift karo. Cancel ho gaya ye. X minus 800 upon x equals to 92 upon 920 upon 1025. 5 1 5. 4 5 40 5 4 20 5 1 5 5 2 10
05 by the 25. So now this 205 x minus 800 into 205 equals to 184x. So 205 x minus 184x equals to 800 into 205. So this will become 5 minus 4, 1 and 20 minus 18. So 21x is equal to 800 into 205. X equals to 800 into 205 upon 21. Solve karoge, you will get 7809.5 centimeter cube. This is the answer. Go through the law. Now last sum. यहाँ पे क्या दिया है आपको, v दिया आपको 15 मीटर क्यूब. ये क्वेश्चन है या वेदर फोरकास्टिंग प्लास्टिक बलून ऑफ वॉल्यूम 15 मीटर क्यूब हैज अ कंटेन्स हाइड्रोजन व्हिच डेंसिटी 0.09 केजी पर मीटर क्यूब. द वॉल्यूम ऑफ द इक्विपमेंट कैरीड बाय द बलून इज नेग्लिजिबल कंपेयर टू इट्स ओन वॉल्यूम. मास ऑफ एम्प्टी बलून अलोन इज 7.15 केजी. जैसा कि ये एक बलून है, इसके अंदर एक इक्विपमेंट लगी हुई है, ठीक है, इसके अंदर हाइड्रोजन है, इसका मास, हाइड्रोजन का मास और इक्विपमेंट का मास एक्स लिया हुआ है. तो इसका मास हमने बलून का कितना दिया है, 7.15 केजी बलून का मास, ठीक है. मास ऑफ द हाइड्रोजन इज नथिंग बट डेंसिटी इनटू वॉल्यूम. आपको वॉल्यूम दिया, डेंसिटी दिया, तो मास ऑफ हाइड्रोजन आ जाएगा, बिकॉज we know the formula density equal to mass upon volume. So mass is density into volume. तो आपने multiply किया तो आपको answer आया 1.35 kg. तो mass of the hydrogen plus mass of the balloon, अब ये दोनों को add करोगे तो आपको 8.5 kg आ गया. और ना equipment का weight उन्होंने x लिया है, उन्होंने x दिया है, देखो यहाँ पे मैंने लिखा है equipment का x. तो तीनों का mass निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, 8.5 plus x will give you 8.5 plus x. Now they are asking fourth part में कि mass of the air displaced by balloon. तो अगर displaced हो body use आया तो thrust equal to weight. जब body balloon float होता है तो क्या करेगा, when balloon floats it displaces the air equal to its own weight. तो we know the formula thrust equal to weight when it is floating. ये condition कब लगता है, when a body is floating. तो g और g cancel हो जाएगा, ठीक है, बिकॉज वेट न्यूटन में होता तो थ्रस्ट को न्यूटन में कन्वर्ट करना था, इसलिए मैंने यहाँ जी डाला, कैंसिल हो गया. वी रो इक्वल टू एम. वी कितना दिया आपको, 15 मीटर क्यूब दिया है, एंड डेंसिटी ऑफ द एयर आपको दिया 1.3. अब सॉल्व करोगे मास की वैल्यू आ जाएगी 19.5 केजी. मतलब पूरा इक्विपमेंट का मास कितना हो गया, 19.5 केजी. तो लॉ ऑफ रोटेशन क्या बोलता है, दिस 19.5 केजी इज इक्वल टू द टोटल वेट ऑफ द इक्विपमेंट. आप सॉल्व करोगे तो 19.5 इक्वल टू 18.5 प्लस x, तो x की वैल्यू आपको 11 kg आ जाएगी. ये कैसे किया हुआ है सम, एक बार गो थ्रू करो, ये गो थ्रू दी सम, ये किस तरह से सम किया हुआ है.